यार सच्चाई तो यही है, घर वालों को भी वही बच्चे पसंद आते हैं जो बच्चे काम करते हैं, हर महीने महीने उनको पैसे देते हैं। माँ बाप खुद सामने से फोन करके पूछेंगे बेटा खाना खाया कि नहीं, क्या कर रहा है, घर आया कि नहीं, कब लौटेगा घर पे, सब पूछेंगे, तुम्हारी केयर करेंगे। मगर सच बता रहा हूँ, अगर तुम काम वगैरह कुछ नहीं करोगे तो घर वाले तुमको खुद कोसने लगेंगे, बोलेंगे कि काम नहीं करता है, निकम्मा घर पे बैठा है, कुछ काम का नहीं है। ऐसा खाना भी खाओगे तो भाई क्यों खा रहा है, कितना खाएगा, ये सब बोलने लगेंगे भाई, समझ रहे। इसलिए काम करो, काम करना बहुत जरूरी है।